हेलो जी, अस्सलाम वालेकुम। वेलकम बैक फॉर द न्यू द व्लॉग। और जी यार, आप लोग बड़े कमीने नहीं गजब बेइज्जती है। यार। आप लोग यार, यूट्यूब सब्सक्राइबर जो है मेरे यार, वो 25-26 सब्सक्राइबर हैं, 32 सब्सक्राइबर हैं, 32 सब्सक्राइबर हैं। और वो नहीं वीडियो देखते यार। कल जो भी आए हैं यार, बड़ा अफसोस हुआ यार। इस बार हाल वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दो। ये यार, अपने कबूतरों को हम लोग को सबको खोल दिया, दाना वगैरह इनका में डाला था, पानी अभी नहीं डाला। और आपको वो दिखाते हैं जिसका आप सबको इंतजार है, जो कि ठंडी पे भी लगा हुआ था। वो है जी ये चीज़। ये देखें भाई साहब, ये वो छोटे छोटे चूजे जो हम लोग लेके आए थे। और ये सारे तो देसी हैं, बाकी पता नहीं अब कौन कौन सा निकलेगा। पानी ने क्या क्या पड़ा था पूरा दिन से, तो पानी यहाँ से हटा देंगे। और दाना दोस्तों इनको सिर्फ एक दिन में ना, पूरे दिन में एक बार डालना है। क्या दोस्तों, पूरे दिन में ना सिर्फ एक बार इनको दाना डालना है भाई ने। क्या उसके बाद दाना इनके आगे से हटा देना। तो सुबह से ना इनके आगे दाना पड़ा था, इनको निकालता हूँ मैं यहाँ से बाहर। काफ़ी इन्होंने खाया। ये देखें इनका पेट कहाँ पे आया हुआ है। और दाना भी इनका निकाल के उसको हम यहाँ रख देते हैं और इनको निकालते हैं बैग। आजो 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 भाई राजू, कितने पैर लग रहे हैं यार माशाल्लाह। देखे छोटी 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 छोटू। और दोस्तों इनका भी नाम हम लोग बहुत जल्द रखेंगे। बाकी हमने एक मैंने बताना कि पूरी एक गैंग है, इस गैंग का हम लोग क्या नाम रखें, ठीक है। भाई ने यार इनका बाहर निकालता हूँ। और ये देखे जी माशाल्लाह माशाल्लाह कितने पैर लग रहे हैं। 1 2 3 4 5 6 7 8 8 200 चूजे हैं दोस्तों हमारे जवान 8। चलो जी, ये बच्चा ढीला भी हो गया, शायद धूप को देख के हो गया। धूप में ज़रा ढीला ढीला हो गया थोड़ा सा धूप की वजह से। ये देखें अब तेज़ हो गया दोस्तों। धूप से एक चलने भाई ने कहा था हमने धूप वगैरह लगवा लेंगे। और दोस्तों इनका ना हमें बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी, क्योंकि इसे बटिया भी मारेंगे, हमारी रानी भी मारेगी, चूजे भी मारेंगे, कबूतर भी मारेंगे। इसी वजह से इनकी हमें बहुत ज़्यादा केयर करनी पड़ेगी। बाकी देखें पिकाचू भी मुझे लगता है कि इन्हें ना डिस्टर्ब करेगा। देखें वो आ गया ना पिकाचू, इसका भी हम ख्याल रखेंगे। बाकी देखें माशाल्लाह कितने पैर लग रहे हैं, छोटे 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 चल रहे हैं यहाँ पे। बाकी इन्हें घूमने जाते थोड़ा सा एंजॉय करने जाते, अभी अपना एंजॉय वगैरह यहाँ पे कर लेंगे। उसके बाद हम लोग अपने सारे बर्ड को खोलेंगे इनको बंद करके। और दाना इनको एक बार डाल दिया था, अब दाना दोस्तों इनका हमें दोबारा नहीं देना। तो अभी अपना यहाँ से अच्छे घूम के एंजॉय करें, इसके बाद इनको बंद कर दें। चलिए तब तक मार्केट जो है ना वहाँ पे अपना एंजॉय कर रहे हैं, वहाँ पे साफ जगह चले, वहाँ पे अपना एक खेल कूद कर लेंगे। और तब तक यार मैं आपको ये वाला कबूतर दिखाता हूँ। ये यार जी पकड़ा हमने आज जंगली कबूतर। ये देखें दोस्तों, ये वो जंगली कबूतर होता है ना, ये वो है। लेकिन यार ये ना काफ़ी मतलब कि डरा डर रहा है, अभी तक ये सही हो नहीं रहा। मैं काफ़ी ट्राई कर रहा हूँ कि ये जो है ना सही हो जाए, फिर से हम लोग अपने घर का आदि कर लें। लेकिन यार ये हो नहीं रहा। इसके साथ की जो कबूतरी है ना, वो देखें वो सामने बैठी हुई है। अब वो देख रही है जी मेरा कबूतर जो है वो क्यों नहीं आ रहा। लेकिन यार इसे क्या पता कि इसे हम लोग घर का आदि कर रहे हैं अपने का। ये लो जी, ये आपके साथ का। आ जाओ तुम भी आ जाओ। तो भाई मैं पकड़ लेता हूँ इसको यार, हम यहाँ पे छोड़ते हैं। हो सकता है दोस्तों वो इसको देख के ना इसके पास आती है, उससे उम्मीद तो है, मुझे लगता तो है आने की। लेकिन देखें इस टाइम अब जाकर ना किसी कोने में छुप जाएगा जिसका पता है। और ये लें दोस्तों वहाँ पे छुप गया। अब देखें वो वहाँ पे देख लिया है। काम करते हैं यार, इसे ना हम लोग रात कर ही देते हैं, जहाँ कर देते हैं यार। रात में अच्छा नहीं लग रहा है, इसे खोल के इसको रात कर देते हैं। ये जी देखें आप, इस टाइम पे इसका जो पार है ना, ये मैंने खोल दिया था, बांधा हुआ था। और इसको हल्का सा करके छोड़ देते हैं तो इसको पता लगेगा कि नहीं इसके हमने पार खोल दिए हैं कि नहीं। ये देखिए दोस्तों, इसे अब तो पता ही नहीं चला यार कि इसके पार खुल चुके हैं। भाई तुम अब ज़्यादा तुम उड़ सकते हो। वो देखे यार, वो वहाँ पे ना जाके फिर ऐसे बैठ गया। अरे तुम आज़ाद हो, उड़ जाओ। कैसी बात दोस्तों, इसको आज़ादी मिली है और ये जो है ना अपना भाग नहीं रहा यहाँ से। हाँ हाँ हाँ, अभी भी नहीं उड़ा दोस्तों। लगता है ऐसे यकीन नहीं हो रहा कि यार मैं आज़ाद हो गया हूँ। अबे भाई उड़ जाओ यार, क्या हुआ, तुम आज़ाद नहीं होना चाहते? ये देख खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया। दोस्तों माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, वो जाके सामने बैठ गया हमारा जंगली कबूतर। आज़ाद होता है दोस्तों। कहते हैं ना कसम, वो जो खुशी होती है ना किसी चीज़ को आज़ाद करके, वो खुशी इस टाइम में महसूस हो रही है। इसे मैंने पकड़ा था, अजीब सा हो रहा था, तो अब इसे आज़ाद कर दिया, बहुत ज़्यादा खुशी हो रही है। वो देखें सामने जाके वहाँ बैठ गया। अच्छा इसे मैंने आज़ाद किया, इसे पता ही लग रहा था कि ये आज़ाद हो गया। बाकी ये देखें जी, ये मस्तान है। देखें दोस्तों कितने कितने माशाल्लाह मासूम से। एक यार यहाँ बहुत ज़्यादा प्यारा चूजा था यार, ये वाला चूजा मेरा देसी चूजा नहीं लग रहा है। देखें ना ये कितना ज़्यादा प्यारा यार। ये देखें, ये आप लोग मुझे कमेंट में बताना कि कौन सा चूज़ा है। बाकी इस टाइम पे इनको छोड़ देते हैं। बाकी यार ये छोटे छोटे तो हैं लेकिन बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है। मेरे कहने का मतलब इस टाइम पता है महंगाई बहुत ज़्यादा है, तो ये भी इस टाइम बहुत ज़्यादा महंगे आए हैं। 8 चूज़े
बस आप लोग रेट बता देना कमेंट करके कितने के हैं। बाकी इनके लिए ना हम लोग ये वाला तेज जो है ना केज इनका तैयार करेंगे। ये वाला केज दोस्तों, इसकी जो साइडें हैं ना ये वाली, इस सारी साइड में हमने आग लगा देना। वो तोड़ा जो होता है ना दोस्तों, चावलों आटो वाला कोई भी इस तरह का फाइबर का पीस कुछ भी, वो दोस्तों हमने इतना इतना लगा देना साइड पे। फिर इसके नीचे ना हम लोग यहाँ पे उनको छोड़ दिया करेंगे खुला, ठीक है। जब ये बन जाएगा तो छोड़ देंगे। भाई कबूतरों को दाना डाला था लेकिन इन्होंने इतने शौक से खाया नहीं। चलो जितना खा लिया सुखा लिया, थोड़ा सा दाना और डाल देंगे इनको। और पानी इनको सबसे पहले डालते हैं हम। ये जी आ गया इनका पानी हम लोग इनके आगे रख देते हैं। और फिर कुछ दाना ये पड़ा हुआ था इसलिए हम यहाँ पे ऐसे नीचे गिरा देते हैं। ये कुछ ये दाना पड़ा हुआ है, कुछ यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा पड़ा। चले अपना ये भी खा लेंगे। और सबसे पहले यार अपनी रानी को खोलते हैं, देखते हैं ये अपने जो चूज़े हैं दोस्तों हम लोग लेके हैं, इनको तंग करती है कि नहीं। और दोस्तों ये चूज़ों के ऊपर छलांग ना मार दे, इसी वजह से ना मुझे इसे पकड़ के छोड़ना होगा। चलो भाई पकड़ के छोड़ दिया, चूज़े मरे यहाँ पे घूम रहे हैं। और इनका तो दोस्तों ये पक्का आइडिया ना, ये सही चूज़े हैं, ये तो हमला करेंगे कुछ भी कर लो, इन्होंने हमला करना ही करना है, जो मर्जी कर रहे हैं हम लोग। बाकी पीकाचू ने दोस्तों इनको कुछ नहीं कहा और हमारी रानी ने भी कुछ नहीं कहा। मैं खड़ा हूँ यहाँ पे, देखते हैं अगर हमारी इन्हें तंग करेगी तो फिर हम लोग इनको बंद कर देंगे, नहीं करेगी तो इनके सारे दोस्तों घूमने देंगे। ओ ये देखें क्या कहा दोस्तों, इसने मारा इनको। सबसे पहले हम लोग पकड़ लेते हैं, ये पकड़ी गई, चूज़ों को मारेगी। हाँ तो ये हम लोग बंद कर देंगे। तूने मारे छोटे छोटे चूज़ों को मारा थी, शर्म नहीं आती, इतनी बड़ी होकर चूज़ों को मारती है। देखा ना दोस्तों आपने कैसे चूज़ों पे हमला कर दिया। अब इसे करते हैं बंद, जब तक हमारे सारे चूज़े अपना एंजॉय नहीं करेंगे उसके बाद हम इनको खोलेंगे। यार इनको तो दाना डाल दें। अच्छा इनको दाना छोड़ने सबसे पहले पुदीना लग रहा था, पुदीना इनके लिए मैं लेके आया आज। तो पुदीने की इनकी पार्टी हो जाएगी क्योंकि गोली भर के मैंने पुदीने का दे दिया। अभी इन्हें पता नहीं चलेगा, जब पता चलेगा तो ये बड़े मज़े से शौक से पुदीना अपना खा लेंगे। और कुछ ये पुदीना पड़ा था, ये इसकी एक ट्रेन डालते हैं जी हम लोग अपने राजे को। राजा हमारा सुबह से यहाँ पे निकल के बैठा हुआ है, तो ये अपना राजा भी जो है ना पुदीने को एंजॉय कर लेगा। और जी इनके काम चेक करें, सारे पिकाचू के घर में चले गए हैं। अबे तुम लोग पिकाचू के घर में क्या कर रहे हो? पिकाचू इधर आओ, इधर आओ। तुम वहाँ पानी से खेल रहे हो, कबूतरों के लिए पीने के लिए रखा था और ये खेल रहा है पानी के साथ। तुम्हारे घर पे कब्जा कर लिया, आ जाओ अपना घर छुड़वा लो। दोस्तों ये हमला ही ना कर दे कहीं आके। बाकी चले अपना घूम रहे हैं यहाँ पे इस टाइम पे, चले अंदर तो चले गए हैं। तो फिर एक काम करते हैं हम लोग, ये जो ईंट है ना, ये जो दरवाज़ा दोस्तों पिकाचू के घर का, ये हम लोग यहाँ पे लगाते हैं। उसके बाद ये हम ईंट खड़ी कर देते हैं। अब ये है कि ये लोग यहाँ से बाहर नहीं आ सके, अंदर ही रहेंगे। और फिर हम जल्दी से अपने ये वाले बर्ड को भी जो है ना खोल देते हैं। आज चूजे भी आगे दोस्तों अपने बाहर। और ये इस टाइम अपनी रानी भी छलांग मार देगी। बाकी तुमको बाहर निकालना, तुम बड़े शैतान हो, तुम्हें दाना पानी हम लोग अंदर ही देते हैं। ये उड़ जाते हैं दोस्तों, इनको दाना पानी हम अंदर ही देंगे। पानी भी इनको मैंने अपने बटेरों को डाल दिया, दाना भी डाल दिया था। वो देखें इस टाइम फीड डाली थी, उन्होंने जो है ना बड़े शौक से अपने मज़े से खाने शुरू कर दी। चले अपने ये लगे रहेंगे। और यहाँ से यार अपने हम लोग मिंटू का भी दरवाज़ा खोलते हैं। मिंटू भाई तुम भी बाहर आ जाओ जी। मिंटू अंकल बाहर आ जाए जल्दी से। अबे यार इसको अब यहाँ से हट गया। चले ये भी खुल गया यहाँ से, वो भी खुल गया। दिल करेगा तो यार अपना भाई आकर इंजॉय कर लेगा। अपने मिंटू को भी ना ये 2 पुदीने की टहनियाँ डाल दे, देखते हैं कि यार ये खाएगा कि नहीं। चले भाई दिखता तो खाएगा। माशाल्लाह यार कितने मज़े से बैठा हुआ है। चले पुदीना शुदीना खा कर इंजॉय करो जी। अपने चूज़ों को निकाल के ना मैंने पिंजरे से अपने जो इनका केज है सही उनके अंदर मैंने शिफ्ट कर दिया। आज से इनका घर है दोस्तों, और इनको मैंने साफ शफाफ जगह करके दिया है। मतलब कि अब सिर्फ इनकी बिठे वगैरह ही होंगी, कोई ज़्यादा गंद नहीं होगा। जो गंद होगा दोस्तों छोटे बच्चे होते हैं खा लेते हैं, इसी वजह से मर जाते हैं। बाकी इनकी हम लोग पूरी केयर करेंगे। देखते हैं ये बचते हैं कि नहीं, देखें फिर वो कितना प्यारा चूज़ा। दोस्तों ये आपने कमेंट में जरूर बताना कि ये कौन सा भाई नहीं आया। मैंने बहुत ट्राई मारी, बाकी इसका दाना और पानी हम मंदा ही रखते हैं क्योंकि अपना दाना पानी हो गया, चूज़ों का भी हो गया। और जो हमारी रानी है ये माशाल्लाह आगे से ना कहते हैं काफ़ी सियानी हो गई है, खुद ही अपने केज के अंदर आ गई है। ये देखें माशाल्लाह अपने केज के अंदर आकर बैठ गई है। और जी इसको हम लोग दाना इसका थोड़ा सा इसके आगे रख देते हैं, ये खा लेती है। लेकिन सब बर्ड से हट के ना मैं इसको ये फीड दे देता हूँ क्योंकि दोस्तों ये अंडों के लिए होती है। तो इसके अंडे शंडे हमने खाने हैं माशाल्लाह सर्दियों के अंदर। ऐसे है ना, ठंडे दोगे ना सर्दियों में फीड दे रहे हैं। हाँ कह रही है दूँगी, मैंने इसको सुन लिया। तो बाकी कह रही है सर्दियों में अंडे दूँगी, फीड हमेशा स्पेशल दे देते हैं, अलग पैसे दाना खा लेती है। और जी ये हमारे टिट्टू को तो मैं भूल ही गया यार, अचानक से नज़र पड़ी से पानी में छोड़ते हैं। और ये लें जी टिट्टू को पानी के अंदर डाल दिया, अपना यहाँ पे इंजॉय करेगा। 2 दिन के बाद हम निकाल के फिर इसे खुशकी वाली जगह पर रख देंगे। हाँ जी तो यार ये जो पैरेट है हमारे, ये इस टाइम अपने दाना पानी का इंतज़ार कर रहे हैं। तो जल्दी से सबसे पहले हम लोग जो इनका पानी है दोस्तों वो यहाँ पे लगा देते हैं। ये ले जी भाई साहब पानी आ गया इनका।
और ये जी इनका दाना भी आ गया है। ये लो, ये इनका दाना आ गया। दाने को यहाँ पे लगाते हैं और जल्दी जल्दी से खाओ, तुम्हारा भी सीज़न आने वाला है। फिर इंशाल्लाह ताला तुमसे भी हम लोग अच्छी सारी ब्रीड लेंगे। ठीक है दोस्तों, दाना भी आ गया है, पानी भी आ गया इनका। यार मुर्गी के गाँव में मुर्गी ने मारा है उसको, इसका क्या हाल कर दिया। बाकी इसका दाना भी मैंने रखा था, पुदीना भी दिया था, पिंजरा। और पिंजरा दोस्तों अब हमने अपने जो राजा को ना ये वाला दे दिया। ये मतलब कि खुला नहीं है कहीं से, यहाँ से अपना ये निकल नहीं सकता, मुझे इतना पता है। उसमें से तो निकल जाता था ना, फिर वो उससे वो कहता तंग करते थे बाकी परिंदे इसको। बाकी अभी यहाँ से निकल नहीं सकता। देखें दोस्तों, इसलिए दुआ कीजिएगा कि जो है ना जल्दी रिकवर हो जाए, क्योंकि मुझे बहुत ज़्यादा टेंशन लगी है। मुझे लगता नहीं है यार कि हमारा ये बच पाएगा। आप इसकी आँख भी देखें, काफ़ी ज़्यादा डैमेज कर दिया मुर्गी। हाँ जी, तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ठोक दो, और जिसके लिए दुआ कीजिएगा ये बहुत ज़्यादा रिकवर हो जाए। अगर ऐसा ही रहा तो कल तक इसका बचना मुश्किल हो जाएगा, लेकिन इंशाल्लाह मैं इसे रिकवर कर लूँगा। तो पता है मेरे पाप के भाई के पास मोबाइल लड़ी भी उसके पास कोई परिंदा है तो वो उसको छोड़ता नहीं है, ऐसे पता है इस बात का। बाकी चूज़ों के लिए भी दुआ कीजिएगा, ये अपना माशाल्लाह सर्वाइव करें। बाकी सुस्ती के मारे से छोटे छोटे बच्चे प्यारे प्यारे क्यूट से सो गए हैं सारे दोस्तों, सुबह से खेल रहे थे, अब माशाल्लाह सारे बैठ गए। चलें अब ये जो कपड़ा है इसको हम नीचे, तो ये नीचे हो गया। अब ये है कि हमारे जो बर्ड्स हैं उनका धूप बहुत कम जाएगी। बाकी मिलते हैं कल नए टॉपिक के साथ, नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।